बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। ये देखें माशाल्लाह, फ्लेम को ऑफ कर देंगे। चेक करें माशाल्लाह कितने मज़ेदार और क्रिस्पी बने माशाल्लाह। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, मैं हूं शेफ रियाज, आप देख रहे हैं माय विलेज फूड कुकिंग टू। तो पहले की तरह आज फिर एक नई रेसिपी लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा बहुत ही मज़ेदार टेस्टी क्रिस्पी आलू अंडा और ब्रेड के रोल की रेसिपी। बनाना बहुत आसान है, बहुत ही मज़े की बनती है। तो जल्दी से अपनी मज़ेदार से रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। आलू और अंडा का क्रिस्पी रोल बनाने के लिए मैंने लिए 400 ग्राम आलू। आलूओं को उबाल लिया है और छिलका उतार लिया है। बिस्मिल्लाह। और इस तरीके पीस बना लिए हैं। और साथ ही हम शामिल कर देंगे 4 अदद बॉयल किए हुए अंडे। बिस्मिल्लाह। इंशाल्लाह मज़ेदार रेसिपी बनेगी आज। 2 अदद ब्रेड शामिल कर देंगे। 1 अदद प्याज चॉप किया हुआ। बिस्मिल्लाह। कटोरी को अच्छी तरह साफ कर लेंगे। पुदीना कटा हुआ, सब्ज़ धनिया बारीक कटा हुआ, और 2 से 3 अदद बारीक कटी हुई सब्ज़ मिर्च। और इसी के साथ ही हम शामिल कर देंगे नमक हस्बे ज़रूरत, अपने टेस्ट के हिसाब से। लाल मिर्च का पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर और गरम मसाला पाउडर। और इसी के साथ ही हम शामिल कर देंगे 2/3 कप कॉर्नफ्लोर और शामिल कर देंगे 1 चम्मच चिली सॉस। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो फिर आप चिली सॉस को स्किप भी कर सकते हैं। तमाम चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। तो वीडियो को फॉलो बात करें और रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते जाएं। इंशाल्लाह मज़ेदार आपके क्रिस्पी रोल बनेंगे आलू अंडे के। और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप किस इलाके से, किस शहर से, किस कंट्री से हमारी वीडियो को वॉच कर रहे हैं, ताकि मैं आपका शुक्रिया अदा कर सकूँ। तो चलिए, तमाम चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, घी लेंगे और घी को इस तरीके हाथों पर ग्रीस कर लेंगे। इस तरीके मैदा उठाएंगे, इस तरीके बाल बना लेंगे छोटे से। इस तरीके से स्नैक्स बना लेंगे। इसको आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी शक्ल दे सकते हैं। तो चलो जी, इस तरीके से स्नैक्स बनाने हैं। ट्रे में रख देंगे और इस तरीके बकाया जो हमारा मैदा है इसके भी स्नैक्स बना लेंगे, फिर आपको दिखाते हैं। चलो जी, माशाल्लाह रोल मैंने बना लिए। ये देखिए माशाल्लाह, चेक करें। और इधर मैंने 1 मुट्ठी बारीक सेमे ली है और साथ 2 अदद कच्चे अंडे लिए, अच्छी तरह फेंट लिए। अब रोल उठाएंगे इस तरीके और अंडे में डिप कर देंगे इस तरीके। रोल को उठाएंगे और इधर सेमे वाले ट्रे में रख देंगे इस तरीके। चेक करें माशाल्लाह, सेमिया से जो है ना रोल हमारा क्रिस्पी बनेगा बहुत ज़्यादा माशाल्लाह। और जिस तरीके आज मैं आपको आलू अंडा और ब्रेड के रोल बना कर दे रहा हूँ, इस तरीके आपने कभी कहीं भी नहीं देखे होंगे रोल बनते, जिस तरीके मैं आपको बना कर दे रहा हूँ। और इधर हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका है और जल्दी से फ्राई करना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। और मीडियम टू लो फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। जब तक प्यारा सा गोल्डन सा कलर नहीं आ जाता तब तक फ्राई कर लेंगे।
पहले एक साइड से सेक लेंगे 2 मिनट तक, फिर साइड को उल्ट पुल्ट कर लेंगे। तो चले जी माशाल्लाह आलू अंडा और ब्रेड के क्रिस्पी रोल हमारे फ्राई हो चुके हैं। ये देखें माशाल्लाह। फ्लेम को ऑफ कर देंगे और रोल को बाहर निकाल लेंगे इस तरीके। चेक करें माशाल्लाह कितने मज़ेदार और क्रिस्पी बने माशाल्लाह। बिस्मिल्लाह, सुबहान अल्लाह। और आप भी मेरे तरीके को फॉलो करते हुए घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा आलू अंडा और ब्रेड का क्रिस्पी रोल बनाकर, और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपसे ये आलू अंडा और ब्रेड का क्रिस्पी रोल कैसा बना। सुबहान अल्लाह। और जिस तरीके मैं आपको आज बनाकर आलू अंडा और ब्रेड का क्रिस्पी रोल बनाकर दे रहा हूँ, इस तरीके इस जैसा आपने कभी कहीं भी नहीं बनता देखा होगा। सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। चेक करें जी माशाल्लाह, चेक करें जी माशाल्लाह कितने क्रिस्पी माशाल्लाह बने और मज़ेदार बने जी। देखें माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। और मुझे उम्मीद है कि हमारी आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, और जो दोस्त चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बार वक्त पहुँच सके। अपना ख्याल रखिएगा, अपने बच्चों का ख्याल रखिएगा, अपने बुजुर्गों का ख्याल रखिएगा, अपने हमसाय का ख्याल रखिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए रह को दीजिए याद। अल्लाह हाफिज़।